Assalamu alaikum YouTube family. How are you? I hope you are good by the grace of Almighty Allah. आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक जो है डिस्कस करने जा रहे हैं, वो है खांसी यानी कॉफ। खांसी जो है एक बीमारी नहीं है बल्कि ये सिम्टम है। यानी आप ये समझ लें कि ये आपकी अंदर किसी न किसी डिरेंजमेंट को शो कर रहा होता है, एक अलार्मिंग साइन होता है, जैसे कि फ़ीवर वगैरह है। ये आपकी बॉडी का डिफेंस मैकेनिज़्म है। इसमें होता क्या है कि ये एक रिफ्लेक्स एक्शन है आपकी बॉडी का कि जब भी कोई एयर पैसेज जो है आपका, जैसे नाक है, गले या सांस की नाली में कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए, कोई एक्सेसिव म्यूकस, माइक्रोब्स, इरिटेंट्स या फॉरेन पार्टिकल्स वगैरह जो है वो इसमें एंटर हो जाए, तो ऐसी सूरत में ऑब्स्ट्रक्शन होने की वजह से जो है वो नेचुरल तौर पर जो है कफिंग होती है, खांसी होती है, जिससे ये तमाम चीज़ें जो है मुंह के रास्ते बाहर आ जाती हैं। कॉजेज़ की भी बात की जाए खांसी के हवाले से तो उसकी बहुत ज़्यादा कॉजेज़ हैं, डिफरेंट एस्पेक्ट से देखा जा सकता है इनको, लेकिन यहाँ हम कुछ जनरल कॉजेज़ को डिस्कस करेंगे। सबसे पहली है सर्दी लग जाने से। नंबर 2 है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। दोनों इन्फेक्शंस में जो है खांसी जो है वो हो सकती है। फीवर हो गया, वायरल इन्फेक्शन जैसे कि लंग्स वगैरह में इन्फेक्शन हो जाए, डिफरेंट किस्म के जो फीवर्स हैं उसमें जो है खांसी देखने में मिलती है। इसके अलावा ट्यूबरक्लोसिस, एस्थमा, ब्रोंकाइटिस, हार्ट फेलियर, इन तमाम बीमारियों में भी जो है खांसी जो है वो आपको कंप्लेन खांसी की मिलती है। इसके अलावा गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लेक्स जो है एक बीमारी है, इसमें भी जो है खांसी जो है वो मिलती है। अब बात करते हैं हम एस्थमा की, इसकी कॉफ की सिम्टम्स की। इसमें समटाइम्स जो है वो आपको बहुत ज़्यादा सीवियर किस्म के जो है सिम्टम्स नज़र आते हैं और समटाइम्स बिल्कुल हल्का फुल्का गले में खराश नज़र आती है, नज़ला ज़ुकाम हो जाता है, उससे भी जो है खांसी हो जाती है। अगर प्रोडक्टिव कॉफ है तो उसमें ये होगा कि बलगम बहुत ज़्यादा होगी, रैटलिंग साउंड आपको पेशेंट से सुनाई देगी, विदाउट जो है स्टेथ भी आप जो है उस साउंड को, जब पेशेंट के पास अगर बैठे हैं तो आपको सुनाई देगी। इसके अलावा खुश्क खांसी है तो बहुत ज़्यादा सीवियर किस्म की खांसी होगी, बहुत ज़ोर लगाना पड़ता है पेशेंट को खांसने से, और इस खांसने की वजह से पेशेंट या तो नीला हो जाएगा या फिर सुर्ख हो जाएगा। नीला बाज़ात इसलिए होता है क्योंकि वो खांसता ही इतना ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा एक्सेसिव कॉफ होती है कि पेशेंट की ऑक्सीजन की कमी जो कुछ टाइम के लिए जो है वो कम हो जाती है। इसके अलावा जो है चेस्ट डिस्कम्फर्ट हो जाता है, निगलने में, कुछ खाने में, सांस लेने में जो है परेशानी का सामना करना पड़ता है। खांसी अगर 24 से 48 घंटे तक रहे तो उसको आप थोड़ा सा जो है इतना ज़्यादा सीरियस ना लें, पैनिक ना हो, और इसके साथ फीवर भी ना हो। लेकिन अगर ये 24 घंटे से ज़्यादा हो रही है और साथ हाई ग्रेड फीवर है तो फिर आपको जो है कंसल्ट करना चाहिए अपने डॉक्टर के साथ। अब बात करते हैं इसकी टाइप्स की। यहाँ हम 2 टाइप्स का जिक्र करेंगे, वो है जी नॉन प्रोडक्टिव कॉफ और प्रोडक्टिव कॉफ। प्रोडक्टिव कॉफ जो होती है वो ऐसी कॉफ होती है जिसमें जो है बहुत ज़्यादा बलगम का अखराज होता है, और नॉन प्रोडक्टिव जिसको हम खुश्क खांसी कहते हैं आमतौर पर, उसको बोलते हैं। यहाँ पर हम जनरल मेडिसिन के बारे में डिस्कस करेंगे जो हर तरह की खांसी के हवाले से जो है हम यूज़ करते हैं, हमारी प्रैक्टिस में इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स होते हैं। ये आपने नोटिस किया होगा, अक्सर देखा होगा कि अगर खांसी हुई है किसी को और उसने सिरप ले लिया है तो सिरप से फौरी तौर पर तो आराम आ जाएगा, लेकिन जैसे मतलब 4-5-6 दिन के अंदर अंदर जो है वो जो खांसी ठीक होनी होती है वो उसको होता क्या है कि 2 से ढाई माह लग जाते हैं ठीक होते होते, क्योंकि जब आप उसको सिरप दे देते हैं वो जो जिसने बलगम ने बाहर निकलना होता है, वो जो फ्लेम है, जो म्यूकस है, वो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक से ट्रैवल करते हुए नीचे जो है लो रेस्पिरेटरी ट्रैक यानी लंग्स तक चला जाता है, और वहाँ ब्रोंकाइटिस और निमोनिया वगैरह की कंप्लेंट्स होना शुरू हो जाती हैं। इसके अलावा अगर आपने सिरप पी लिया है तो सिरप पीने के बाद नींद, बहुत ज़्यादा गनूदगी हो जाती है, और अगर आप जॉब करते हैं और ऑफिस जाते हैं तो वहाँ जाकर इश्यूज़ होते हैं कि आप बहुत ज़्यादा डल हो जाती हैं, परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अफेक्ट होती है। ऐसे बच्चे जो स्कूल जाते हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा इश्यूज़ क्रिएट हो जाते हैं, उनकी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा जो है अफेक्ट होती है, डल हो जाते हैं ऐसे बच्चे। अब बात करते हैं मेडिसिन्स की। यहाँ पर हम बहुत ही इंपॉर्टेंट 2-3 मेडिसिन्स का जिक्र करेंगे जो कि होम्योपैथी में बहुत ही अच्छे रिजल्ट देती है। इवन कि आप सिंगल डोज से भी जो है रिज़ल्ट लेते हैं इन मेडिसिन से।
सबसे पहली मेडिसिन है एकोनाइट। अगर खांसी अचानक हुई है, सर्दी लगने से हुई हो और खांसी के साथ जो है बहुत ज़्यादा कफ के साथ साथ जो है पेशेंट को गले में इरिटेशन वगैरह हो, तो ऐसी सूरत में एकोनाइट बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। और इसको 10-10 कतरे 30 पोटेंसी में 3 बार इस्तेमाल करवाएं, बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। नंबर 2 है इपिकॉक। इपिकॉक ऐसी सिचुएशन में दी जा सकती है जब खांसी के साथ जो है वॉमिटिंग हो, यानी पेशेंट खांसते खांसते एट द एंड जो है वो वॉमिट करते, और उसमें समटाइम्स जो है म्यूकस यानी बलगम भी हो सकती है। आगे चल के मैं आपको बताऊंगी इसकी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन के बारे में, जो कि क्यूपोटेंसी में हम इस्तेमाल करवाते हैं। इसमें 4 मेडिसिन जो हैं वो यूज़ होती हैं। ग्रांडेलिया क्यू नंबर 2 पे यूज़ होती है, ड्रोसेरा क्यू नंबर 3 पे है, यरबा जेंटा और नंबर 4 पे है जस्टेशिया क्यू। यानी चारों की आपने क्यू पोटेंसी में मेडिसिन लेनी है और इक्वल अमाउंट में 100 ml की बोतल में मिलाकर रख लें। और अगर बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है किसी भी किस्म की है तो उसमें 10-10 कतरे जो है वो 3 टाइम जो है पेशेंट को दे, बहुत अच्छे रिजल्ट्स देती है। और इस कॉम्बिनेशन के साथ अगर आप हाइड्रास्टस की क्यू पोटेंसी जो है उसको जो है 5 कतरे आधा कप पानी में उसकी सिर्फ सिंगल डोज जो है दे दें, और इसकी डोज आपने दोबारा रिपीट नहीं करनी। इन 2 चीज़ों के साथ यानी कॉम्बिनेशन इन 4 मेडिसिन का और उसके साथ हाइड्रास्टस क्यू, ये अगर आप इस्तेमाल करवाएंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं हर किस्म की खांसी के। लेकिन हाइड्रास्टस जो है उसकी 1 डोज देने के बाद आपने दोबारा उसको रिपीट नहीं करना। ये थी आज की वीडियो, आई होप आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नहायत बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह ताला आपके लिए और हमारे लिए आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन। अल्लाह हाफिज़।